शायद क्लियर हो जाएगा है? कल तो क्लियर हो जाएगा लगता है। आज बारिश हो गया ना। ये कौन सा सिक्किम? नॉर्थ सिक्किम? ये साउथ सिक्किम, साउथ सिक्किम, पेलिङ वेस्ट सिक्किम, पेलिङ वेस्ट सिक्किम। গ্যাংটক ইস্ট সিকিম। अच्छा, এখান থেকে পেলিং কত দূর দাদা? पेलिंग कितना डिस्टेंस है? 75 समथिंग रख लीजिए। हाँ, আর রোড रोड ऐसे ही सड़क ऐसे वाला रोड है क्या? हाँ ऐसे वाला road है। 75। এই এরকম রাস্তায় হবে? सुबह जाके आ सकता है, शाम को बताएगा, ठीक है? ठीक है, शाम को बता दीजिए ना अगर जाना होगा तो। कल अर्ली मॉर्निंग निकलेगा, अच्छा। लेट नहीं करेगा। आप लोग अगर एडजस्ट करते तो हम आपका गाड़ी लेकर चले जाते थे ना, लेकिन पकड़ लेगा ना पुलिस। শুনছো? আমাদের বিরাটির বাবা বলছিল তো পেলিং এর কিছু দেখার নেই। হ্যাঁ पेलिंग মানে पेलिंग आकाश क्लियर ना থাকলে पेलिंग এ গিয়েও লাভ নেই। और क्या, और बैठने का जगह कहाँ अच्छा है? बैठने के लिए कैसे बैठने के लिए? ऐसे शांति में बैठने के लिए? शांति में बैठने के लिए तो आप लोग को ऊपर 4 धाम में भी है तो बैठने के लिए तो यात्री निवास, लेकिन वहाँ पर प्योर वेजिटेरियन है रेस्टोरेंट। नहीं, 4 धाम नहीं। और दूसरे अच्छा, जगह- पेलिंग के आजू बाजू में क्या है? पेलिंग के आजू बाजू में तो सब होटल ही होटल है। नहीं, जैसे चेमचे हो गया एक अलग से है, वैसे पेलिंग के आजू बाजू में है। पेलिंग के आजू बाजू में तो होम स्टे मिल जाएगा ना आपको पूरा। वहाँ पूछने से हो जाएगा आपको होम स्टे के लिए तो। আমার ঠিক ভুল হয়ে গেছে। ওকে জিন্স পরিয়ে বার করা এটা ছিল তো এরকম বৃষ্টি হবে কে জানে তাই না? ঠিক আছে। কালকে আমি 12টার সময় ওকে জিন্স পরিয়ে বার করবো আর আরো দুটো প্যান্ট দেবো। দেখো সেরকম যদি হয় দাদা যদি আমাদের সঙ্গে যায় হ্যাঁ দেখা যাবে সেটা কি হয়। আর তাহলে আমরা 3 জন এই গাড়িতে চলে যাবো। দাদাটা একটা ভাড়া দিয়ে দিল আর ওই 3 জন হোটেলে রাখবে। তিরিং বিড়িং করে একদিকে ঠান্ডায় দাঁড়াবে না, তিরিং বিড়িং করে লাফাবে, তাই কিনা বলো বুড়ো বয়সে? আমরা মানে হোটেলে যাবো, ও 3 জন হোটেলে থাকবে, দুপুরবেলার ভাতের অর্ডার দিয়ে দেবো। তবে নামছি মানে বিউটিফুল। हाँ, नामची भालो, नामची अच्छा है। गैंगटॉक से भी मेरे को नामची पसंद है। नामची तो और भी शोर शराबा नहीं है ना नामची में, तो गैंगटॉक में तो और भी ज्यादा होगा। आप लोग को बाजार में ढूंढने के लिए प्रॉब्लम हो जाएगा। बाप रे, इतना ज्यादा प्रॉब्लम है। एमजी मार्ग जाएगा तो लग रहा है জানাকে যাওয়ার আমার ইচ্ছা নেই। এইটা যে এত সুন্দর এই জন্যই ও বারবার বলে কি আমি টেবিতে যাবো, তাই না? আর ওটা কি কি ওয়াই দিয়ে কি নাম? यक्षम। यक्षुम और वेस्ट पेलिंग में के ही आगे है। है? पेलिंग से आगे जाना पड़ेगा। पेलिंग से लगभग कितना किलोमीटर होगा? मैक्सिमम 30 किलोमीटर रख दीजिए। वो मोनेस्ट्री कौन सा है? मोनेस्ट्री वहाँ पर पेमाइंग जी, पेमाइंग जी। पेमाइंग जी। वो भी पेलिंग जाने के लिए टाइम में आएगा? हाँ, पेलिंग पहुँचने से पहले आ जाएगा वो मोनास्ट्री। और एक राजा का पैलेस है, लेकिन वो बहुत दूर चल के जाना पड़ेगा गाड़ी रख के, ट्रेकिंग करके। हाँ ट्रैकिंग करके बहुत दूर पैदल चल के जाना पड़ेगा। आंटी अंकल लोग के थोड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा। आंटी अंकल तो पेलिंग जाएगा तो आंटी अंकल को नहीं ले, ये गाड़ी लेगा और आप आ जाएंगे, ठीक है, हाँ? कोई मुश्किल नहीं। ड्राइविंग कर लेंगे। कभी कभी दूसरे का भी टेस्ट करना चाहिए ना, दूसरा गाड़ी में कैसे चलता है। কারণ ও যে একজন আর যে এজেন্সি থাকছে না, 30 দিন করে চলে আসছে, তাই কিনা বলো? কত সব টাকা হবে বাবা, আমরা আমাদের মতো একটু করে তারপরে ওই যে তোমার
যে ওই কাচের এটা আছে না স্কাই ওয়াক। হ্যাঁ ওটাই তো ও উঠতে পারবে না একজন वहाँ पर है चारधाम, वहाँ ऊपर में दिखाई दे रहा है ना एक स्टैचू, हाँ हाँ दिखाई दे रहा है, हाँ वहीं जाना वो पड़ेगा। छोटा छोटा लाइट बल रहा है। हाँ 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 তাহলে আমরা যেখানে থাকি তার থেকে তো অনেক উপরে উঠেছি আমরা যখনই গাড়ি থেকে নামছি তখনই বৃষ্টি হচ্ছে এখন আর বৃষ্টি হচ্ছে না সব রাখছে জীবনে हर जगह में रोपवे बंद कर दिया है। बंद कर देगा अभी रोपवे, गैंगटॉक में चालू होगा शायद रोपवे। अरे ये हम लोग का यहाँ का टूरिज्म का पैसा ही नहीं दिया है ना, बिल नहीं दिया है ना, बिल तो पैसा तो देना चाहिए था ना लाइट का, इसलिए गवर्नमेंट नहीं छोड़ा है लाइट उन लोग को। जब पहले का पेंडिंग बिल देगा उसके बाद देगा इनको लाइट। ओ इलेक्ट्रिसिटी को उसी वजह से अच्छा कुछ प्रॉब्लम कुछ नहीं हुआ है। नहीं इलेक्ट्रिक बिल पे करेंगे इसी वजह से, नहीं तो आप लोग को आसान हो जाता सांडुपसे के लिए, तो गाड़ी लाना ही नहीं पड़ता। आप लोग वहाँ से जहाँ होटल बैठा है ना, होटल से थोड़ा ऊपर ही है उसका स्टेशन, एक ऊपर से यहाँ तक लाएगा, ठीक है। अगर आधा आना होगा तो आधा भी है वहाँ पर, रॉक गार्डन तक है आधा। अच्छा रॉक गार्डन में छोड़ देगा आप लोग को, फिर घूमिए रॉक गार्डन थोड़ा घूमिए और फिर वापस जाइए वहीं से। आप लोग का होटल जो सांडुपी होटल था ना, वहीं से थोड़ा ऊपर ही तो है। हाँ मैं गया था सुबह नहीं, कल शाम को गया था मैं, कल शाम को आया ना, कल शाम ही को गया था तो देखा पूरा ही शट डाउन है, बंद है अभी। चला ये लोग पता नहीं यार क्यों पैसा नहीं दे, ये लोग चला नहीं सकता है तो इन लोग को गिव अप देके दूसरे को दे देना चाहिए, दे दो प्लीज। ये तो वही है, टेंडर डालना पड़ेगा इसका भी। तो बनाया वो सिर्फ दिखाने के लिए, तो क्या फायदा। हम लोग तो फ्री में चलते हैं।
आपका तो फोन है ना जेब में? हाँ, मैं इतना फोन ही नहीं करता हूँ ना बिना काम का। ये आपका घर है? हेलो, म यहाँ सानडुप्चेबाट चारधाम जाँदैछ, अब भर्खर घर पर्छु। ना चारधाम यहाँ पानी परेन टिमिटी गार्डन गएको पानी परेर चाहिँ बिचराहरू घुम्नै पाएन। अहिले सानडुप्चे देखाएर अब चारधाममा नाम चाहिँ सानडुप्चेहरूको ये भी रोपे क्या है ऊपर सानडुप्चे से आके वहाँ पर चला जाता है ना ওই সান্দুপসি যাচ্ছে এটা বুঝলে নেক্সট টাইম যখন আসবো সেখান থেকে আসবো ওই না সেটা বুঝে আমরা ওই পাহাড়টার উপরে গেছিলাম মাস্ক আছে তো मास्क पहन के रखे बचल
है पार्किंग उसको बोला था ना सुबह रोड पार्किंग रख देने के लिए मेरे जिक्र का जुबां पे सुराग रखना दिल के संदूकों में मेरे ठिकाना रखना चिट्ठी तारों में भी मेरा तो सलाम रखना अंधेरा तेरा मैंने लिया मेरा दिल सितारा तेरा इंडिया का वाइस प्रेसिडेंट का नाम क्या है? लो वाइस प्रेसिडेंट का नाम की हम नहीं पता वो आ रहा है ना यहाँ पर भाईचुंग भुटिया तो पहचानते आप लोग हाँ भाईचुंग भुटिया का ना भाईचुंग भुटिया जब फुटबॉल स्टार्ट किया था ना तब से वो यहीं पर खेला था ना और सिलेक्शन हो गया यहाँ से किया उसके नाम पर स्टेडियम रेडी हो गया है और वो हाँ ये स्टेडियम ओपनिंग करने के लिए 20 तारीख को वाइस प्रेसिडेंट आ रहा है यहाँ पर अच्छा देखिए पूरा वो चल रहा है ना ना वाइस प्रेसिडेंट
एक यहाँ पर भी है बड़ा होटल, 3 स्टार। सुमित सोबरेलिया बोलता है इस होटल का नाम। ये है। सबसे पहले वो नामची बाजार था ना, हाँ। यहाँ पर था नामची बाजार। ये अच्छा। इसका नाम है पुराना नामची। पुराना नाम से है। देख्दैनस् कि यत्रो ढुङ्गा चाहिँ त्यो के गरे यसले त। हेलो, कहाँ हो? म यहाँ भर्खर चारधाम जाँदैछु। किन? ल अरे कहाँ जाएगा बंदर?
यहाँ पर स्टे करना ही है, स्टे हाँ स्टे नहीं है स्टे लॉजिंग में सब फूडिंग वो सब है। पार्टी वगैरह कर सकते हैं। यहाँ पर है एक होटल, वो दिखा ना, दुंगमाली हेरिटेज वो होला। के रहेछ नि ₹100 पार्किङ बाचा आज यात्री निवास है
ওই সোনাটা চলো এখানে দাঁড়াবে না বেরিয়ে যাবে? হ্যাঁ বেরিয়ে যাবে? কেন আচ্ছা এই কষ্ট করে ভিতরে অন্ধকারে কি দেখবে? আচ্ছা তাহলে চলো चलिए बंद नहीं हुआ है, जाइए ना घूम के आइए, बंद नहीं हुआ है, जाइए इतना यहाँ लाइटनिंग भी दे। ও এটা খুলে দাও হ্যাঁ এ ঘুমাচ্ছে এর ঘুমিয়ে ডিস্টার্ব হলে